अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। आज मैं जिस होम्योपैथी मेडिसिन के मतलब आपको बता रहा हूँ वो नहायत ही अहमियत की हामिल है और ऐसे मरीजों के लिए है जिनका नाक बंद रहता हो और उनके नाक में गदूद हो और उन्हें बहुत ज्यादा छींकें आती हो। तो ऐसे मरीज स्पाडेला 30 ताकत में दिन में 4 दफा पानी में 5 कतरे डालकर इस्तेमाल